एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बनाएंगे कोल्ड कॉफ़ी बिना मिक्सर के, ना ही किसी कॉफ़ी मशीन के। तो कोल्ड कॉफ़ी बनाने के लिए हमें चाहिए 1.5 से 2 चम्मच कॉफ़ी, आइस क्यूब्स, शुगर या चीनी, दूध और एक शेकर और कॉफ़ी मग। तो सबसे पहले शेकर या किसी बोतल में दूध डालें। कॉफ़ी 2 चम्मच के आसपास, और 2 से 2.5 चम्मच चीनी। थोड़े से आइस क्यूब्स और इसे बंद करके अच्छी तरह से शेक करेंगे। तो हमारी कोल्ड कॉफ़ी तैयार है।